मेरी माँ को बोलता हूँ कि मेरे से खाना बनवाती है। स्वाद अनुसार घी। घी नहीं है, दही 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 बोलते हैं इसको। स्लो पे रखो, स्लो पे। हाय एवरीवन, आप देख सकते हो कि यहाँ पर चिकन बन रहे हैं और चिकन बनाने का ट्रेनिंग दिया जा रहा है। अगर आपको कुछ नहीं होता है, फुल वीडियो देखना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। पूरा मत तो पप्पा को नहीं, पप्पा ने खुद के लिए बनाया।